नमस्कार दोस्तों, क्या आपकी खांसी कई दिनों से ठीक नहीं हो रही है? गला लगातार खराब रहता है, बलगम निकलता है या सूखी खांसी से नींद भी नहीं आती? तो आज का ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। हम बात करेंगे खांसी के कारण, लक्षण और घरेलू इलाज के बारे में। तो जानते हैं खांसी क्या है? खांसी एक नेचुरल रिफ्लेक्स है जो हमारे गले और फेफड़े को साफ करने का काम करता है। लेकिन जब ये खांसी लगातार बनी रहती है, तो ये किसी बीमारी का संकेत भी हो सकता है। चलिए अब जानते हैं खांसी के मुख्य 4 प्रकार। पहला है सूखी खांसी, ड्राई कफ। इसमें कफ नहीं निकलता, अक्सर गले में खराश या जलन के कारण होती है। दूसरा है गीली खांसी। इसमें बलगम या म्यूकस निकलता है, फेफड़े में इन्फेक्शन या सर्दी के कारण हो सकती है। तीसरा है तीव्र खांसी, एक्यूट कफ। 3 हफ्ते से कम चलती है, ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन की वजह से होती है। चौथा है पुरानी खांसी, क्रोनिक कफ। 8 हफ्ते से ज़्यादा चलती है, अस्थमा, एलर्जी, टीबी या अन्य फेफड़ों की बीमारी इसकी वजह हो सकती है। अब जानते हैं खांसी के कारण। सर्दी, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, धूल पराग धुएं से, अस्थमा, धूम्रपान, टीबी, गले में खराश या इरिटेशन, पोस्ट नेजल ड्रिप, गैस्ट्रिक रिफ्लेक्स, जेआरडी, पेट की गैस, गले तक आना, फेफड़े का संक्रमण, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया। अब जानते हैं खांसी के लक्षण। गले में खराश या जलन, बलगम का बनना, गीली खांसी में सांस लेने में दिक्कत, सीने में जकड़न या दर्द, बुखार यदि इन्फेक्शन है तो, आवाज बैठना, थकान और कमजोरी। अब जानते हैं घरेलू उपचार के बारे में। अब बात करते हैं खांसी के आसान घरेलू नुस्खों की। शहद, गुनगुने पानी या अदरक की चाय में शहद मिलाकर ले। शहद गले की सूजन को शांत करता है। अदरक का काढ़ा, अदरक, तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा बनाकर दिन में 2-3 बार पिए। हल्दी वाला दूध, रात में सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधी चम्मच हल्दी मिलाकर पिए। हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं। भाप लेना, गर्म पानी में विक्स या अजवाइन डालकर भाप ले, नाक और गले के रास्ते खोलता है। मुलेठी चबाना, मुलेठी गले को ठंडक देती है और सूखी खांसी में राहत देती है। नमक वाले गुनगुने पानी से गरारे गले की सूजन और खराश में तुरंत आराम देता है। काली मिर्च और शहद, 1 चुटकी काली मिर्च शहद के साथ मिलाकर ले, यह कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। इन चीज़ों से बचें जैसे ठंडी चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक या आइसक्रीम, बहुत ज़ोर से बोलना, धूम्रपान, धूल और प्रदूषण, बहुत ठंडी हवा में बाहर निकलना। अब सवाल है कि डॉक्टर से कब मिले? जब खांसी 2-3 हफ्तों से ज़्यादा हो, खून वाली खांसी हो, सांस लेने में बहुत तकलीफ हो, बुखार लंबे समय तक बना हो, वजन कम होना या भूख न लगना, सीने में दर्द या घरघराहट हो, तो डॉक्टर से तुरंत मिले। तो दोस्तों, खांसी को हल्के में मत लीजिए। अगर यह कुछ दिनों में ठीक हो जाए तो अच्छा है, लेकिन लंबे समय तक रहने पर डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। घरेलू उपाय आजमाएं और स्वस्थ रहें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।